यार ये बताओ कि मर्द जो हैं ये खर्राटे क्यों लेते हैं रात को सोते में। तो भाई बात यह है कि दिन भर बेचारे बीवी की चिक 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 पक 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 सुनते रहते हैं, मुंह बंद करके रखते हैं। तो सोते में कंट्रोल नहीं होता आदमी को अपने ऊपर, तो वो उसका इजहार करता है। तो खर्राटे बेसिकली बेगम के गुस्से का इजहार सोते में करने को कहते हैं।